जय हिंद स्टूडेंट्स, इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट द पैटर्न एंड द क्वेश्चंस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस गिवन बाय द सीबीएसई सैम्पल पेपर प्रोवाइडेड बाय द सीबीएसई सैम्पल पेपर ऑफ बायोलॉजी फॉर द सीजन 2021. ऑफ कोर्स दिस सैम्पल पेपर डजंट कंटेन एनी क्वेश्चन फ्रॉम द डिलीटेड पोर्शन एंड एनी क्वेश्चन फ्रॉम द डिलीटेड चैप्टर. सो बी हैप्पी एंड बी एश्योर्ड that no questions are coming from your deleted portion. कोई भी question आपके deleted portion से नहीं आ रहा है. And one thing more that the sample paper and the question pattern is changed from the previous year, that is 1920. Be assured that no deleted chapters are coming, but be confirmed and determined that you must not keep any stone unturned to read the chapters that are given in the revised syllabus. आपके revised syllabus में जितने chapters दिए हुए हैं उनके एक भी portion को आपको छोड़ना नहीं है, because we have to do less study but more concentrated study. Chapters हमें कम पढ़ने हैं लेकिन chapters को completely thoroughly पढ़ना है. Major difference that is coming from previous session to this session that no MCQ is coming. जैसा कि अभी हमें habit, हमारे habit में आ गया है, Google form में हम MCQ attempt कर रहे हैं. But this sample paper that is provided by the CBSE surprisingly doesn't contain any direct MCQ. So MCQ is coming in different forms. Your major portion that contains is one marks question and no MCQ directly is coming. Okay, reasoning and assertion were not included in biology till this year, but from this year in 2021 reasoning and assertion types of question is coming. That was coming in chemistry. उसी प्रकार आपके बायोलॉजी में भी अब रीजनिंग एंड एसर्शन आ रहे हैं और इस रीजनिंग एंड एसर्शन क्वेश्चन की संख्या काफ़ी अच्छी है. एमसीक्यू डायरेक्टली 10 या 20 नहीं आना, इट मे बी बेनिफिशियल, क्योंकि एमसीक्यू अटेम्प्ट करना होता है तो अगर गलत देन यू कैन लूज योर होल मार्क एंड इफ रॉन्ग इफ राइट देन यू आर गेटिंग कंप्लीट मार्क्स. बट इन वन मार्क्स क्वेश्चन, आई थिंक इन माई पर्सनल व्यूज, वन मार्क्स क्वेश्चन in a written form, if you will give a little point, closer point to the answer also, you can get I think 0.5 or half marks. But in MCQ, either wrong, either 0 or either 1. So this paper is a good paper and you must understand the how many changes are brought. The sample paper has many changes from the previous paper. PISA questions are also coming, but one by one we will see the patterns. First of all, remember that in the revised syllabus, आपको ये marks दिए हुए हैं that from unit 6, 14 marks is coming and the chapters included in unit 1, unit 6, that is unit 1 for your class 12th, but unit 6 if you will include class 11th and 12th. So unit 6, reproduction unit, it will carry 14 marks, 13 chapters, there are 3 chapters in that unit. Unit 7, genetics and evolution, इसमें आपके 2 chapter हैं और 18 marks का question इससे आएगा. यूनिट 8 से बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर, इसमें आपके 2 चैप्टर हैं, 14 मार्क्स क्वेश्चन आएंगे. बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन, 2 चैप्टर है, 12 मार्क्स का क्वेश्चन इससे आएगा. एंड इकोलॉजी एंड एनवायरमेंट, 2 चैप्टर है और इससे 12 मार्क्स का क्वेश्चन इससे भी आएगा. नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी एवरेज स्टूडेंट्स के लिए कि आप कौन से चैप्टर्स को ज़्यादा ध्यान दें, देन यू कैन अटेम्प्ट गुड. But in this video, I am only discussing about the pattern of question. So, there will be 4 sections, section A, B, C and D. In the previous year, there were 5 sections. But this year, there are only 4 sections, section A, B, C and D. Section A will contain 10 questions of 1 marks and not MCQ. कोई MCQ नहीं रहेगा, 10 क्वेश्चन रहेगा, मे बी वन वर्ड क्वेश्चन, टर्मिनोलॉजी हो सकता है इसमें और वन सेंटेंसेज हो सकते हैं. मीन्स आपके आस्किंग क्वेश्चन हो सकते हैं, क्या, व्हाट, हाउ, व्हाई, दिस टाइप, व्हाट
टाइप्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा रहेंगे, जिसमें आपके किसी बेसिक कंसेप्ट को एक्सप्लेन करना है, डेफिनेशन टाइप क्वेश्चन रहेंगे, टर्मिनोलॉजी रहेगा, बट देयर विल बी नो एमसीक्यू, कोई एमसीक्यू नहीं रहेगा। सो अब आप नेक्स्ट आपके जो एग्जाम्स होने वाले हैं दैट विल बी टोटली बेस्ड ऑन बायोलॉजी सैम्पल पेपर दैट इज प्रोवाइडेड बाय द सीबीएसई। सो जो गूगल फॉर्म से आपकी हैबिट बन रही है सो उसको थोड़ा आप लोगों को गिवअप करना पड़ेगा। फोर क्वेश्चंस रीजनिंग एंड एसर्शन एंड रीजन के रहेंगे, दैट इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ एमसीक्यू, बट हॉट एमसीक्यूज आर देयर, दिस इज अ हॉट टाइप ऑफ एमसीक्यू। फोर क्वेश्चंस विल कंटेन रीजनिंग एंड एसर्शन, 1 मार्क्स 4 मार्क्स, सो 10 एंड 4 14 मार्क्स आपके सेक्शन ए में, प्लस 2 मार्क्स 2 क्वेश्चन आपके केस बेस्ड पैराग्राफ के रहेंगे। केस बेस्ड पैराग्राफ का मतलब होता है किसी भी टॉपिक पे आपके, जैसे आप इंग्लिश लिटरेचर में पीसा टाइप क्वेश्चन आप अभी हर क्लास में आप अटेम्प्ट कर रहे होंगे या आप अटेम्प्ट किए भी होंगे अपने पिछले क्लास में, देन इट इज जस्ट टाइप ऑफ पीसा टाइप क्वेश्चन, क्रिटिकल थिंकिंग, आपको एक पैरा दिया रहेगा दैट विल बी बेस्ड ऑन योर ऑफकोर्स सब्जेक्ट रिलेटेड टॉपिक्स चैप्टर्स, और उस बेसिस पे आपको क्वेश्चन देना है। इस क्वेश्चन में भी आपका कोई रिटन क्वेश्चन नहीं है, 4 MCQ है और 1 रीजनिंग एंड एसर्शन है, मीन्स केस बेस्ड क्वेश्चन 2 आएंगे 4-4 मार्क्स के, तो टोटल मार्क्स 8 हो गए, तो और एक क्वेश्चन में 4 MCQ रहेगा और 1 रीजनिंग एंड एसर्शन रहेगा, मीन्स 5 क्वेश्चन उसमें सब क्वेश्चन रहेंगे केस बेस्ड पैराग्राफ में। इस 5 क्वेश्चंस में आपका एक चॉइस है, आपको अटेम्प्ट 4 ही करना है। इस 5 क्वेश्चन में 4 MCQ है, 1 रीजनिंग एसर्शन है, इस 5ों में से आपको सिर्फ 4 अटेम्प्ट करना है, 1 अटेम्प्ट नहीं करना है। सो देयर विल बी 2 केस बेस्ड क्वेश्चन और 4 मार्क्स ईस्ट, एंड इन ईच क्वेश्चन देयर विल बी 5 क्वेश्चंस आउट ऑफ विच यू हैव टू अटेम्प्ट ओनली 4 क्वेश्चंस। ये आपका शॉर्ट आंसर्स के सेक्शन ए समाप्त हुआ, जिसमें आपको 10 मार्क्स एंड 4, 14 एंड 8, 22 मार्क्स ये कंटेन करेगा, जिसका आंसर आपको काफ़ी शॉर्ट वन वर्ड या एमसीक्यू को टिक करने में, रीजनिंग एसर्शन में देना होगा। लेकिन ये जो मेजर पोर्शन है 10 मार्क्स, इसमें आपके एमसीक्यू नहीं है, वन वर्ड आंसर है या 1 sentences, 1 or 2 sentences के आंसर रहेंगे, मार्क्स आपको 1 मिलेगा। सो नाउ कम टू द सेक्शन बी, ये इजी है, 2 मार्क्स के 9 क्वेश्चन रहेंगे, जो कि आपका टोटल मार्किंग करेगा 18। इसके एक क्वेश्चन में आपको, इसके 2 क्वेश्चन में आपको चॉइसेस दिए रहेंगे, बाकी मीन्स आपका अगर 9 क्वेश्चन है तो 7 क्वेश्चन में कोई चॉइस नहीं रहेगा, 2 क्वेश्चंस में चॉइसेस दिए रहेंगे, बट होल एंड क्वेश्चन पेपर का कोई चॉइसेस नहीं है एज यूजुअल, इट इज़ रिटन इन द इंस्ट्रक्शंस ऑल्सो, सो इट विल गिव यू 18 मार्क्स। इसका आंसरिंग आपको 3 या 4 या 2 या 3-4 सेंटेंसेस में, मैक्सिमम फोर सेंटेंसेस में देने हैं, कम से कम 2, ज़्यादा से ज़्यादा 4। ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगी हाउ टू आंसर द क्वेश्चंस ऑल्सो। नाउ सेक्शन सी विल कंटेन 3 मार्क्स 5 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चंस रहेंगे जिसका मार्किंग 3 रहेगा, सो द टोटल मार्किंग विल बी 15। इंटरनल चॉइस में आपके एक क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस रहेगा, मीन्स 4 क्वेश्चन में कोई चॉइसेस नहीं रहेंगे और 1 क्वेश्चन में आपका चॉइस दिया रहेगा। नाउ द सेक्शन डी विल कंटेन एज यूजुअल, इट इज़ द लॉन्ग क्वेश्चन सेक्शन, 3 क्वेश्चन रहेंगे आपके, ऑन ऑल द 3 क्वेश्चंस विल कंटेन द चॉइसेस, हर 3ों क्वेश्चन में आपके चॉइस दिए रहेंगे और 5 मार्क्स का रहेगा। ये मे बी स्प्लिटेड क्वेश्चन में रहेगा, 2+2+1 के फॉर्म में, 3+2 के फॉर्म में, 1+1+1+1 के फॉर्म में, 4+1 के फॉर्म में, और डायग्रामेटिक आपके डायग्राम्स पे अलग से मार्क्स दिए रहेंगे, उस पे रिटन क्वेश्चन रहेगा, सो स्प्लिट अप क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, और मे बी सैम्पल पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन भी दिया है जो आपको काफ़ी एक्सप्लेन करना है, जैसे इस बार डीएनए रेप्लिकेशन का पूरा दिया है तो आपको रेप्लिकेशन का पूरा प्रोसेस विथ डायग्राम शो करना है। सो दिस सेक्शन डी इज़ द लास्ट सेक्शन दैट विल कंटेन
3 questions of 5 marks. Each question will contain internal choices. So therefore, total number of questions will be 33. There will be 4 sections and no MCQs are coming. Reasoning and assertion is coming. MCQ is coming as a part of case-based paragraph. Case-based paragraph जो रहेगा, उस case-based paragraph पर dependent MCQ रहेगा. इसलिए किसी particular chapter से MCQ नहीं आ रहा है. MCQ in the form of assertion and reasoning आएगा. 4 question वैसा रहेगा. So your most probably your pre-boards is going to be held in first week of December. फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में आपका प्री बोर्ड फर्स्ट होने वाला है. सो कम्प्लीटली आप इस सैम्पल पेपर को अच्छे से समझिए, पढ़िए. कोई डरने की बात नहीं है, डिलीटेड पोर्शन बिल्कुल नहीं आ रहा है. नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी कि किस चैप्टर पे कैसे फोकस करें तो मार्क्स आएगा. मार्किंग को आप देख लीजिएगा, एक बार जरूर पढ़िएगा कि किस चैप्टर में किस यूनिट से कितने मार्क्स आ रहे हैं. उस प्रकार से आपको अभी से ही प्लानिंग करनी होगी. आवर सिलेबस इज गुड, डूइंग गुड. वी आर स्टडिंग लास्ट चैप्टर, सो एंड वी विल फिनिश दिस चैप्टर आई थिंक फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर. सो वी हैव 3 वीक्स फॉर रिवीजन एंड वी विल डू रिग्रस रिवीजन एंड वी विल परफॉर्म वेल इन द प्री बोर्ड्स. ओके, थैंक यू, गुड लक.